उत्तराखंड का चमत्कारी झरना, जहां पानी को हाथ तक नहीं लगा पाते पापी लोग। उत्तराखंड की कुछ चमत्कारी जगह जो लोगों को बेहद आकर्षित करती हैं, जिसमें यहाँ का झरना भी आता है। इस वाटरफॉल के बारे में कहते हैं कि इसका पानी पापी व्यक्तियों के तन पर पड़ते ही गिरना बंद हो जाता है। भारत के आखिरी गांव माड़ से 5 किलोमीटर दूर यह झरना स्थित है। इस झरने को वसुधारा के नाम से भी जाना जाता है। झरने का उल्लेख शास्त्रों में भी किया गया है। इस झरने का पानी करीबन 400 फीट की ऊंचाई से गिरता है और इसकी खूबसूरत मोतियों जैसी धारा आपको स्वर्ग में होने का एहसास करा देगी। ग्रंथों के अनुसार यहाँ 5 पांडव में से सहदेव ने प्राण त्याग किए। माना जाता है कि अगर इस झरने की बूंद किसी भी व्यक्ति पर गिर जाए तो समझ जाए उस व्यक्ति ने जीवन में पुण्य का काम किया है।